वन डे वन क्वेश्चन। आज डे 17 है। आज का हमारा क्वेश्चन है, जंतु किस प्रकार के जीव होते हैं? स्वपोषी, परपोषी, मृतोपजीवी, उत्पादक। दोस्तों, जंतु अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, वे अपने भोजन के लिए किसी अन्य पौधों या जीवों पर निर्भर रहते हैं, इसलिए उन्हें परपोषी जीव कहा जाता है। दोस्तों, अगर आपको डेली एक क्वेश्चन याद करना है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।